सोच इंडिया के आरोग्यालय भाग में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको रामबाण चाय के बारे में बताने जा रही हूँ जो आपकी सर्दी जुकाम को चुटकियों में गायब कर सकती है। बारिश के मौसम में संक्रमण का खतरा बहुत अधिक रहता है, जिसके चलते सर्दी, खांसी और बुखार होने लगता है। हालांकि यह समस्या उन लोगों में अधिक होती है जिनकी इम्यूनिटी कमजोर होती है। इम्यूनिटी मजबूत करने और सर्दी जुकाम ठीक करने में आयुर्वेदिक चाय मददगार होती है। आइए जानते हैं उन सभी आयुर्वेदिक चाय के बारे में जो सर्दी जुकाम जैसी मौसमी बीमारियों के लिए इलाज में मददगार साबित होती हैं। पहले है हमारी अदरक की चाय। अदरक की चाय में एंटीवायरल कंपाउंड होते हैं जो शरीर को संक्रमण से बचाते हैं। इसके अतिरिक्त शरीर में गर्मी बनाए रखते हैं, जिससे सर्दी जुकाम जल्दी ठीक हो जाता है। अदरक की चाय आमतौर पर सभी लोग ठंड के मौसम में पीना पसंद करते हैं, लेकिन सर्दी जुकाम में अदरक की चाय अधिक राहत पहुंचाती है। दूसरी हमारी ग्रीन टी। ग्रीन टी अधिकतर लोग वजन कम करने में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ग्रीन टी स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। इसमें भरपूर पोषक तत्व और कई एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं, जिससे शरीर की इम्यूनिटी मजबूत होती है। यही नहीं, ग्रीन टी कई तरह के संक्रमण से भी बचाव करती है। सर्दी जुकाम होने पर ग्रीन टी पीते रहें, इससे जुकाम जल्दी ठीक होता है। तीसरी हमारी लिकोरिस टी। आयुर्वेदिक औषधि के रूप में मुलेठी का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है। मुलेठी की चाय पीने से बलगम और खांसी दूर होती है। एक कप गर्म पानी में मुलेठी का 1 चम्मच पाउडर मिलाकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर उबालकर चाय तैयार कर लें, फिर उस चाय को पीते रहें, उससे जुकाम में फायदा होगा। ये हमारी नींबू शहद की चाय। नींबू और शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटीमाइक्रोबियल गुण होते हैं जो सर्दी जुकाम के खिलाफ लड़ने में मदद करते हैं। नींबू और शहद की चाय सबसे ज्यादा प्रभावी और आयुर्वेदिक औषधि है, इसलिए जब भी सर्दी जुकाम हो इस चाय का इस्तेमाल जरूर करें। पांचवी हमारी हल्दी की चाय। हल्दी में कई एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं और इसमें एक खास तत्व करक्यूमिन होता है जो सर्दी जुकाम के लक्षणों और गले में खराश को दूर करने में मदद करता है। हल्दी की चाय बनाने के लिए 1 कप पानी में नींबू का रस और हल्दी का पाउडर मिलाकर उबाल लें, फिर इसमें शहद मिलाकर पी लें। यह चाय स्वास्थ्यवर्धक होती है और गले को साफ रखने में भी मदद करती है। ऐसे ही सरल और आसान नुस्खों के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत होती रहूंगी। प्रणाम।